देखिए आप लोग 3D फ्लोर बनाया जा रहा है। कितना गजब बनेगा देखिए आप लोग भी बनवा सकते हैं ऐसा। बनाइए घर में ऐसा फ्लोर। देखिए यहाँ पे स्विमिंग पूल बनाया जाएगा घर के अंदर। बताइए। तब तक आप लोग लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए। देखिए स्विमिंग पूल बनाएगा ये लोग। पहले ढक दिया उसको कि उस पे उसके अंदर बालू उलू नहीं जाए, पत्थर उत्थर नहीं जाए। अब पानी से फ्लोर को पूरा ढक देगा। अब इस ढक्कन को हटाएगा। अब कितना गजब बन गया फ्लोर। 3D फ्लोर। बताइए आप लोग लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए। देखिए फ्लोर कितना